अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं थोड़ा पे अजमल शाह तुम देखते पे अजमल टीवी हासिलपुर जनाब। आज भाई से प्योर मक्की चीनी जनाब, दो बच्चे ले बकरियां लेके आए माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी है जनाब। पहले नंबर पे माशाल्लाह बकरी चेक करो, बहुत ही माशाल्लाह प्यारी जनाब, फुल साइज बकरी है जनाब। इसलिए दो बच्चे जनाब, बच्चे भी बहुत ही आउट क्लास जनाब। पहले नंबर जनाब बकरी माशाल्लाह चेक करो। पहले तो तुम फेस चेक करा दे, बिल्कुल नकोड़े फेस, लंबे कन्ने और जनाब मुंह इस टाइम तकरीबन दूसरा वारा 6 दांते माशाल्लाह। और हवाना खोल के भी चेक करा दे माशाल्लाह। 3 बच्चे पालने वाली नस्ल है जनाब, 3 नस्ल बच्चे पालने वाली, बड़ा ही प्यारा हवाना से माशाल्लाह, मोटे और लंबे थड़े जे माशाल्लाह, बहुत ही प्यारे। बाकी बकरी भी माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह, लंबाई कलर क्वालिटी माशाल्लाह बहुत प्यारी जनाब। ए वाली मादी है जनाब, पहले नंबर वाली। बाकी बच्चे तो तसल्ली चेक करा देना। ये जनाब बकरा है माशाल्लाह, बकरा जनाब बड़ा प्यारा माशाल्लाह, डबल हड्डी का बच्चा है पिया और जनाब फोटवी आंडा च मजीद तो तसल्ली चेक करा देना जनाब। ये मादी है माशाल्लाह, लाल मक्खी चीनी जनाब, और ये माशाल्लाह चिट्टा मक्खी चीना बकरा है जनाब। ये जनाब तुम आंडा चेक करो, चंगे ब्रीडर के क्रास है माशाल्लाह, यानी कि फोट भी आला आंडा च बच्चा पिया। हकीकत इस चीज़ की बहुत ज़्यादा मांग होती है, बहुत ज़्यादा, यानी कि 100 के 2-3% इस तरह के बकरे होंगे। बाकी जनाब जुड़वी आंडा वाले होंगे माशाल्लाह जनाब। पहले दूध पिवा के पहले नंबर वाली बकरी चेक करा दी जनाब, नार मादी इस थले माशाल्लाह, फुल सेहत बढ़िया बकरियां माशाल्लाह, बहुत ही प्यारियां। ये जनाब आ गई माशाल्लाह पहले नंबर वाली। और दूसरे नंबर वाली कमाल दी माशाल्लाह बकरी है जनाब, फुल सेहत जिसामत कलर क्वालिटी माशाल्लाह कमाल दी जनाब। और एक भाई होर गल दस जावा, जो नंबर स्क्रीन तो नज़र आ रहा है जनाब, इस नंबर तुम रबता करना है। ये अजमल टीवी वाला रबता नंबर है जनाब, इस रबता करके जनाब जो जानवर तुम्हें पसंद है खरीदो। बाकी जिसामत यदि चेक करो, बहुत ही माशाल्लाह प्यारी जिसामत, बहुत ही प्यारी। दो दिन माशाल्लाह नहर है जनाब, बड़ा प्यारा तो खूबसूरत माशाल्लाह। हमारे बैक साइड चेक करो, चंगे ताले च माशाल्लाह, 2.5-3 लीटर दूध देने वाली बकरी है माशाल्लाह। ਇਹਦਾ फ्रंट चेक करो मेरा भाई, कोई खाड़ नहीं जनाब। थोड़ी देर पहले पिवाए बच्चन तो जनाब, जो खरीदी आई तसल्ली चेक की आई। बाकी माशाल्लाह चेक करो मेरा भाई, फेस मुंह पड़ के चेक करा दे मेरा भाई। तकरीबन दूसरा वारा सूई खलोती है, पहला सूआ नहीं, दूसरे सूए से 2 बच्चे माशाल्लाह, तले दोवें ही बकरे, बहुत ही कमाल है। यानी कि 3 बच्चे, 3 चो जनाब 2 बकरे, 13 बकरे और 1 मादी। ये जनाब माशाल्लाह पट्ठा चेक करो, अब बकरे चेक करो, सॉरी बकरे माशाल्लाह दोवें माशाल्लाह जी माशाल्लाह एक्टिव बच्चे न जनाब, बहुत प्यारे चिटियाँ अखा और डबल हड्डी दे इंशाल्लाह तैयार हो जिस तरह जनाब बकरी तले दुध दे। बाकी भाई जनाब रेट दसा जावा जनाब, इन्हों का 65 हज़ार भाई रेट लगे सी, 65 हज़ार। नंबर स्क्रीन कॉल नंबर भी है, व्हाट्सएप भी है, इससे रबता कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।